बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे। मैं MG के अंदर चला जाता हूँ, MG के अंदर नीचे जाता हूँ तो मुझे बहुत सारे फायर इफेक्ट मिल जाते हैं जो कि मैं सिंपली अपनी वीडियो के अंदर यूज करता हूँ। और बाकी साउंड इफेक्ट की बात रही, साउंड इफेक्ट भी मैं इसी के अंदर से उठाता हूँ। आप साउंड इफेक्ट्स के अंदर चले जाएं, आपको इसके अंदर से मिल जाएंगे। आप सर्च करें वूश, वूश भी आपको यहाँ से मिल जाएगा, पॉप भी मिल जाएगा, कीबोर्ड वाला भी मिल जाएगा। बहुत सारे जो क्रिएटर इस्तेमाल करते हैं साउंड इफेक्ट सब के सब आपको यहीं से मिल जाएंगे। बैकग्राउंड भी इसके अंदर से 100% बहुत अच्छा वाला रिमूव होता है और इसको एक बार यूज करो और मजे उड़ाओगे आप लोग। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आपके लाइक्स और व्यूज बढ़ने वाले हैं। सो कैसी लगी आप लोगों को वीडियो कमेंट में लाजमी बताएं। कहां से आप वीडियो देख रहे हैं ये भी बताएं और मजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए टेक्निक YT को फॉलो कर लो।